Good morning, dear students. I'm Angita Gaur, your computer teacher from Jan Public School. Okay, and last class we read about chapter number 2, Computer Everywhere. Okay, so our today's topic is book exercise in this chapter. Okay, so let's start. Question number 1, take the correct answer. टिक द करेक्ट आंसर एंड फिल इन द ब्लैंक्स. आपको इसमें फिल करना है. इसके अलावा इसमें से जो ऑप्शन करेक्ट है वही ऑप्शन हम इस फिलअप में करें. ठीक है. सो नंबर 1 क्वेश्चन इज डैश यूजेस अ कंप्यूटर इन फॉरकास्टिंग वेदर. अपने जब अपने को वेदर के बारे में अगर कोई इंफॉर्मेशन लेनी होती है तो वो कौन करता है? टीचर्स करते हैं? नो. पुलिसमैन? नो. यस, दिस इज साइंटिस्ट. साइंटिस्ट ही करते हैं ना. सो राइट हियर साइंटिस्ट. यस. नंबर 2 इज डैश आर यूज्ड टू टेस्ट आई साइट. ठीक है, अगर आपको अपनी आई टेस्ट करवानी है तो हम किससे करवाते हैं, किसका यूज करके हम लोग अपनी आई टेस्ट करवाते हैं? मोबाइल फोन से? नो. मोबाइल फोन से तो ज्यादा देखने से हमारी आईज वीक होती है ना. एंड टेलीविजन? नो. हम किससे टेस्ट करवाते हैं हमारी आई टेस्ट? कंप्यूटर. सो राइट हियर कंप्यूटर. Okay, now number 3 question is computers are used by architect in designing. Architects जो होते हैं वो computers का क्यों use करते हैं? Report का design करने में? No. Jewelries? No. Jewelries को कौन design करता है? Fashion designer है ना. और this is answer is building. Okay, so write here building. Okay. Then repeat with me. Scientists use a computer in forecasting weather. Computers are used to test eyesight. Computers are used by architect in designing building. Okay. Now next question is yes. Answer this question orally. आपको इसको सिर्फ orally करना है. ठीक है. So number 1 question is what is the full form of ATM? ATM की क्या full form है? Automated teller machine. Okay, the full form of ATM is automated teller machine. Okay, now question number 2, how are computer useful to doctors? Doctors के लिए computer क्यों useful है? किस तरीके से यूजफुल हो रहा है ना. सो डॉक्टर्स यूज कंप्यूटर व्हाइल डूइंग ऑपरेशंस, ऑपरेशंस में यूज कर रहे हैं. इसके अलावा टू एग्जामिन पेशेंट्स एंड प्रिपेयर देयर मेडिकल रिपोर्ट, टू टेस्ट आईसाइट्स. ओके, तो कंप्यूटर डॉक्टर्स के लिए बहुत यूजफुल है. ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज टर्न योर पेज. यस, फिल इन द ब्लैंक्स. Fill in the blanks using the given word. आपको ये help box दिया हुआ है बेटा, इसमें से आपको choose करके fill in the blanks पूरे करने हैं. Okay? So number 1 is a dash sent and received using a computer is called an email. Email मतलब आपको जब email करते हो तो वो चीज क्या कहलाती है? Message send करते हैं अपने. ठीक है. So a message. So write your message. Okay. Now next question is the ATM used to withdraw money have dash inside them. आप जब ATM machine पे जाते हैं तब आप लोग withdraw करवाते हैं. ठीक है. Withdraw मतलब अपने रुपए निकलवाते हैं. Okay. तो उसके अंदर ऐसी क्या चीज लगी हुई होती है उसके अंदर जिसके through हम लोग अपना easily withdraw करवा सकते हैं money को? तो क्या लगा हुआ था इसके अंदर? कंप्यूटर. ओके, ओके. नाउ थर्ड वन इज कंप्यूटर्स आर यूज्ड एट बिलिंग डैश एट शॉप्स. कंप्यूटर का कहाँ लगा हुआ था जहां पे बिलिंग वगैरह होती है? काउंटर. वो चीज क्या कहलाती है आपकी? काउंटर. ओके. नंबर 4 इज चिल्ड्रन टेक हेल्प ऑफ कंप्यूटर्स इन डूइंग देयर. चिल्ड्रन कंप्यूटर्स का हेल्प क्यों लेते हैं? किसके लिए? डूइंग देयर होमवर्क.
Okay, now I repeat these all questions. A message sent and received using a computer is called an email. The ATM used to withdraw money have computer inside them. Computers are used at billing counter, at shops. Children take place in computers in doing their homework. Okay, now next question is, yes, identify the places in the following picture. आपको ये pictures given है बेटा, इसके through आपको ये identify करना है कि picture कहाँ की है. Okay, so number one picture is, ये कहाँ की है, ये office की. Office का कैसे पता चला, यहाँ पे देखिए आपकी fax machine लगी हुई है, printer वगैरह है ना, यहाँ पे कुछ files पड़ी हुई है, तो इससे कौन सा area है हमारा, office. Okay, now next is, yes, what is this? This is school lab. Okay, school mein computer lab hai. Okay, now third one is, yes, what is this? This is house. And last one is ATM machine. Okay, so first picture किसकी है, office की. Second picture हमारे school में computer lab है, तो अगर आप school भी लिखेंगे तब भी सही है, नहीं तो computer lab लिख दीजिए. Okay, number third is home में है, और number fourth is ATM. Okay, now next question is, yes, number one question is, answer these questions. Name any two things that can be designed using a computer. आपको ऐसे two things के बारे में बताना है जिसको हम computer में, हम computer में उसका use कर रहे हैं किस लिए, designing के लिए. तो designing के लिए हम लोग किस किस का use कर रहे हैं, कौन कौन सी ऐसी two things है. For example, number one is buildings. Buildings and houses. Okay, and jewelry and dresses. ओके, इसके अलावा डिजाइनिंग कार. ओके, तो आप इसमें से कोई भी एनी टू थिंग्स यूज कर लीजिए जिसके थ्रू मतलब हम कंप्यूटर का यूज करके हम डिजाइन कर रहे हैं. किस किस का, बिल्डिंग्स का डिजाइन कर रहे हैं, हाउसेस का डिजाइन कर रहे हैं, ज्वेलरी का डिजाइन कर रहे हैं, ठीक है. इसके अलावा हम ड्रेसेस डिजाइन कर रहे हैं, और अगर मैं कहूँ उसके अंदर डिजाइनिंग कार्स हो रही हैं, डिजाइनिंग क्या हो रही है, कार्स भी डिजाइन कर रहे हैं, है ना. तो ये सब चीजें क्या है, किसके अंदर आती है, आपके कंप्यूटर्स का यूज करके हम लोग डिजाइन कर रहे हैं. और भी हो सकती है, एरोप्लेन का डिजाइन कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, और भी बहुत सी चीजें हैं, ठीक है. नाउ नेक्स्ट इज, नेम एनी फोर पीपल हु यूज कंप्यूटर टू हेल्प अस. कौन कौन से हैं, यस, डॉक्टर्स, पुलिसमैन, साइंटिस्ट एंड इंजीनियर्स. ओके, नाउ नंबर थर्ड इज, राइट एनी टू वेज इन विच कंप्यूटर आर यूजफुल टू अस. आपको ऐसे टू वेज बताने हैं जहां पे आपका कंप्यूटर यूजफुल हो रहा है आपके लिए. ओके, सो नंबर वन पॉइंट इज storing. Computer are used in education. Okay, मेरे को computer education में बहुत help करता है, तो मैंने क्या लिखा, computer in education. Okay,
Now, number two is uses of a computer in office work. या फिर अपने ये लिख सकते हैं कंप्यूटर यूज द कंप्यूटर कंप्यूटर टू कम्युनिकेट विद पीपल. ओके ओके आपका क्या क्या यूज है कि उसने पूछा है कि टू वेज बताने हैं जो आपके हिसाब से कंप्यूटर आपके लिए यूजफुल है. ठीक है, हमारी एजुकेशन सिस्टम में हमारा कंप्यूटर यूजफुल है. हमें अगर किसी से कम्युनिकेट करना है मीन्स मेरे को किसी से बात करनी है या फिर वीडियो चैट करनी है कंप्यूटर के थ्रू. ठीक है, तो हम लोग इजिली इसके अंदर कर सकते हैं. ओके सो नाउ नेक्स्ट इज फन टाइम. Okay, think and tell. Yes, color the smiles for the things that can be replaced by a computer. आपको उनको color करना है बेटा जिस जो आपके computer को replace कर चुके हैं. ठीक है, मतलब sorry, computer ने जिसको replace कर दिया है. Okay, so yes, number one, calendar. Yes, कंप्यूटर के अंदर हमें कैलेंडर मिलता है ना, सो वी कनेक्ट. ओके, नंबर टू इज कैलकुलेटर. कैलकुलेटर भी होता है हमारे कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर ने इसको रिप्लेस किया है ना. यस, नंबर थर्ड इज फैन. नहीं, फैन को रिप्लेस नहीं किया है. ठीक है, नंबर फोर्थ इज सोप. नो. नंबर फिफ्थ इज फोर बुक्स, मतलब बुक रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं इजिली. ओके, नाउ कलर इट. एंड नंबर सिक्स्थ इज ईमेल मैसेजेस लेटर्स वगैरह इजिली सेंड कर सकते हैं ना. ओके सो स्टूडेंट्स, नाउ टुडेज चैप्टर नंबर टू इज कंप्लीटेड. कंप्यूटर्स एवरीवेयर. सो मीट इन नेक्स्ट क्लास. बाय बाय.